हाय गाइस, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। मैं हूँ मनीष और आप देख रहे हैं टेक मनीष, वो सॉरी टेक रंजन। मेरा पहला चैनल था टेक मनीष, इसीलिए गलती से निकल गया। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि फ्लिपकार्ट में अभी ऑफ़र चल रहा है, जिसमें कि आपको ईयरफोन्स आपको बहुत ही कम कीमत में देखने को मिलेगा। वो मैं दिखा देता हूँ। पहला है, आप जैसे यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो पहला आप यहाँ जैसे कि देख सकते, इसका नाम है कट बर्लिन ईयरफोन हेडसेट, जिसकी प्राइस की बात की जाए तो इसमें 73% ऑफ है। 130 रुपीज़ है इसका दाम। अगर आपको ये अच्छा लगा तो परचेज़ कर सकते हैं, नहीं तो इसके बाद वाला जो सेकंड ऑप्शन है वो इससे और भी अच्छा। यहाँ जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं यही है सेकंड हमारा ब्लूटूथ ईयरफोन है, जो कि इसका भी प्राइस बहुत ही कम है, मतलब इससे थोड़ा सा ज़्यादा है। जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख सकते हैं कि ये बोट का बेस सेट्स, जिसमें कि आपको बहुत अच्छा क्वालिटी का बेस सुनाई देगा। जिसकी प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस 399 है, और इसमें भी आपको ऑफ देखने को मिल जाएगा। बात करें थर्ड ईयरफोन की, तो ये बहुत ही कमाल का ईयरफोन है, जिसे देख के आप अगर देख लोगे तो बोलेंगे कि इसका प्राइस तो 1000 होना चाहिए, लेकिन आपको 1000 में नहीं, अबव 700 का इधर ही मिल जाएगा आपको। तो ये ईयरफोन का आप जैसे कि यहाँ पे स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिसके लिए आप वीडियो में बने थे इतना देर, वो देख सकते हैं आप स्क्रीन पर। ये है, ये बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है। इसमें आपको बेस ही बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। लेस है, इसकी सबसे खास बात है कि ये वायरलेस में आता है। तो बात की जाए इसकी प्राइस की, तो ये आपको 44 ऑफ देखने को मिल सकता है, क्योंकि इसकी प्राइस बहुत ही ज़्यादा है, और इसकी प्राइस है 660 रुपीज़, जो आप परचेज़ कर सकते हैं। अगर इसको आप परचेज़ करना है तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप परचेज़ कर सकते हैं। और आप चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करके ही जाना। अगर वीडियो पसंद आए लाइक